हैव यू एवर ट्राइड दिस एयर गन एंड सेमी ऑटोमेटिक गन्स इन मुंबई? नहीं तो गाइस जल्दी से आ जाइए एयरसॉफ्ट गन इंडिया स्पोर्ट्स एरिया में, जो कि लोकेटेड है गोरेगांव में, जहां आपको एयर गन एंड सेमी ऑटोमेटिक गन्स मिल जाएंगी। मैंने सबसे पहले ट्राई किया था इंडियन राइफल। गाइस आप इसका साउंड चेकआउट कीजिए और गाइस निशाना लगाने के बाद अपने पॉइंट्स भी चेक कर सकते हो। और गाइस इसके बाद भी गाइस मैंने काफ़ी सारे एयर गन्स ट्राई किए थे और गाइस ये काफ़ी रियलिस्टिक थे और मुझे पर्सनली सारे अच्छे लगे थे। और नेक्स्ट मैंने ट्राई किया था सेमी ऑटोमेटिक गन, जिसके अंदर वाटर बुलेट्स होते हैं, ये भी गाइस काफ़ी अच्छे थे और गाइस यहाँ के प्राइसेस भी काफ़ी अफोर्डेबल है। तो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? दिए गए नंबर पर जल्दी से कांटेक्ट कीजिए, फॉलो कीजिए अर्शिल फन फूडी फॉर सच मोर वीडियोस।